ठीक है दोस्तों, तो अभी ये कपड़ा धो गया है, यहाँ पे पूरा धुलाई हो गया है। अब इसमें एक अलार्म भी बजता है, जब भी हो गया जो मैंने टाइमिंग दिया था उसके हिसाब से एक अलार्म बजता है, ताकि अगर हम लोग कोई कुछ काम करते रहे तो अलार्म इंडिकेट करता है कि कपड़ा हो गया है। अलार्म बजा वो मैं वीडियो नहीं ले पाया, फिर कोई नहीं, एक अलार्म बजता है, उसके बाद ये हम इसको फिर बंद कर देते हैं। अब आ जाइए, अब मैं आपको दिखाता हूँ इस कपड़ा को काट करना क्या। ये देखिए, ये आपका कपड़ा धुल चुका है, बिल्कुल अच्छी तरीके से धुल चुका है। ये मैंने शर्ट दिया था। अब नीचे देखेंगे, ये जो पानी है ये ऑटोमेटिक ड्रेन हो जाएगा। इसका पहले अच्छा से सोख लीजिए, फिर इसको आप इसी चैम्बर में डालना है। ये जो चैम्बर है बेसिकली ड्राई और इसको रिंस करने के लिए होता है। अच्छा से लीजिए, इसको आपको यहाँ पे डालना है। मैंने डाल दिया। ये भी मैंने डाल दिया। रुमाल वगैरह है छोटे छोटे। एक बार इधर कैमरा दिखाइए। अब देखिए दोस्तों, जो ये जो पानी है ये ऑटोमेटिक अभी ड्रेन हो जाएगा। लेकिन आप एक बात ध्यान रखिएगा, कपड़ा रहते समय कोई चीज़ ड्रेन मत कीजिएगा, वरना वो प्रॉपर तरीके से हो नहीं पाएगा। इसलिए ड्रेन करने के लिए पहले पूरा कपड़ा निकाल के इसमें रखिए, फिर उसको आप ड्रेन कर दीजिए। जैसे अभी मैं इसको ड्रेन कर रहा हूँ। ड्रेन करने के लिए देखिए, ये जो पाइप है वो मेरा बाथरूम की तरफ गया ताकि पानी इधर उधर ना आए, और ये पाइप का जो कनेक्शन है ये यहाँ तक लगा हुआ है। इधर देखिए, इधर देखिए, इधर। हाँ, तो अभी फिर से मैं इसको ड्रेन कर देता हूँ। इधर इधर दिखाइए ज़रा, ये देखिए, इधर देखिए, ये आपका वॉश है और ये ड्रेन है। तो अभी हम इसको ड्रेन कर देंगे। अभी धीरे धीरे यहाँ से पानी जो है इस पाइप के जरिए निकल जाएगा। ये देखिए, इधर दिखाइए, ये देखिए, सब पानी जो है इधर में निकल जा रहा है। ये आपका ड्रेन हो रहा है। ठीक है, ऐसे करके धीरे धीरे ये निकल जाएगा। तो दोस्तों, अभी इस चैम्बर का काम लगभग ख़त्म है। पूरा ड्रेन होने दीजिए, अच्छा से देख लीजिए, ड्रेन हो रहा है, बिल्कुल ड्रेन हो गया। अब ज़रा इसको थोड़ा सा हमें मग से धो देना है ताकि इधर में कोई भी गंदगी ना लगे। ये एक फ़िल्टर है जिसमें जो भी हम लोग का गंदगी है वो इसमें जमा होते रहता है। बाद में इसको साफ़ भी करना पड़ता है ताकि वो सब ठीक ठाक रहे। तो ये ड्रेन हो गया दोस्तों। अभी हम जो पानी का मोड जो है अभी हम चला देंगे इसमें, स्पिन के इसमें। अभी हमने इसको वॉश के इसमें रखा था, वाटर इसमें रखा था, सिलेक्शन जो वॉश में रखा था। अभी हम इसको स्पिन में कर देंगे। बेटा वहाँ से पानी छोड़ो ज़रा, उसको घुमा दो। उसको नहीं, उसको नहीं। हाँ, हाँ, तो इसलिए देखिए इधर आ रहा था, अभी हम स्पिन करेंगे तो ये इधर चला जाएगा, इधर आना स्टार्ट हो गया। ये देखिए इधर पानी आ रहा है। ठीक है, हाँ, ये देखिए पानी आ रहा है इधर में। बस एक बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ जो याद रखना है, ये जब भी आप इसको रिंस करेंगे तो ये एक मिलता है, इसी के साथ आता है। इसको आप ऊपर रखेंगे जब भी, वो मैं दिखाऊंगा कैसे, क्यों, ताकि कभी कपड़ा निकल के, अधिकतर वॉशिंग मशीन इसलिए ख़राब हो जाते हैं क्योंकि अगर ये कपड़ा निकल के यहाँ तक आ जाए तो इधर उधर फंस सकता है, फिर वॉशिंग मशीन जल्दी ख़राब हो जाता है। तो ये चीज़ अपने को ध्यान रखना है। जो ये जो ढक्कन है इसको इधर रखना है। ठीक है, तो देखिए जैसे अभी ये हो गया है, इसको मैं यहाँ पे फिट कर दे रहा हूँ। ये देखिए आप, ये देखिए मैं इसको फिट कर दे रहा हूँ ताकि कपड़ा बाहर ना आए। इसको मैं बंद कर दे रहा हूँ। अब मैंने ये बंद कर दिया। बंद कर दिया आपने? ठीक है, अब ये हो गया। अब इसे हमें धोना है अच्छा से। इसको हम बंद कर देते हैं, इसको बंद कर देते हैं। अब इसको हम धोते हैं। ये देखिए स्टार्ट हो गया है।
ये थोड़ा वाइब्रेट करेगा। मत ठीक है दोस्तों, अब जैसे इसको मैंने रिंस कर दिया है अच्छा से। देखिए कपड़ा काफ़ी सूख गया है, इसे और भी सुखाना है, इसके लिए और थोड़ा देर तक रखते हैं। देख सकते हैं कपड़ा सूख गया। हमेशा ये चीज़ ज़रूर डालिएगा ताकि कपड़े ऊपर ना आ जाए। ठीक है, क्या हो रहा है? होगा। ये हमने इसको 3 मिनट का समय रखा है इसमें टाइमर में, 3 मिनट्स का। 3 मिनट का बाद ये अपना बजर बजेगा और ये बंद हो जाएगा। क्या बजेगा? तब तक जाओ एक मग पानी लेके आओ। ये नहीं बेटा, अच्छा पानी ले। तो अभी हम लोग इसको थोड़ा सा वॉश कर देते हैं ताकि इधर उधर जो पानी गंदगी अगर कुछ हो तो ये साफ रहे। ये साफ़ हो गया, इसको अभी हम बंद कर देते हैं, इसका अभी कोई काम नहीं, ये अभी ख़त्म। सॉरी दोस्तों, एक गलत हो गया, थोड़ा सा गिर गया मेरे पापा से, फिर भी आप चलेगा। इसमें जो ड्राई जो होता है वो 70% होता है, पूरा नहीं होता, बाकी आपको धूप में सुखाना पड़ेगा। थोड़ा